साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वेंटिलेटर के बारे में। वेंटिलेटर क्या होता है, किस काम में आता है वेंटिलेटर, लगभग कितने रुपए तक की आती है यह मशीन, और फीचर्स क्या क्या होते हैं एक वेंटिलेटर में। वेंटिलेटर क्या होता है? वेंटिलेटर एक ऐसी मशीन होती है जो उन मरीजों को सांस लेने में मदद करती है जो स्वयं किसी कारण से सांस नहीं ले पाते। कुछ ऐसे पेशेंट होते हैं उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है, तब उन्हें वेंटिलेटर के समक्ष लाया जाता है और उन्हें मशीन की हेल्प से ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाई जाती है। सरल शब्दों में कहे तो वेंटिलेटर एक मशीन है जो रोगी को सांस लेने में मदद करती है। इसके लिए मुंह, नाक या गले में एक छोटे से कट के माध्यम से एक ट्यूब श्वास नली में डाली जाती है और इसे मैकेनिकल वेंटिलेशन भी कहा जाता है। यह एक जीवन सहायक उपचार है। मैकेनिकल वेंटिलेशन की ज़रूरत तब पड़ती है जब कोई रोगी प्राकृतिक तरीके से सांस नहीं ले पाता हो या सांस लेने में सक्षम नहीं हो। साथियों, वेंटिलेटर दो प्रकार के होते हैं। पहला आईसीयू वेंटिलेटर और दूसरा सिंगल मोड वेंटिलेटर। आईसीयू वेंटिलेटर साथियों, जो आईसीयू वेंटिलेटर होता है उसकी कीमत लगभग 7 लाख रुपए से लेकर 65 लाख रुपए तक होती है। साथियों, आईसीयू विशेष वार्ड होते हैं जहां गंभीर रूप से बीमार लोगों को इलाज और करीब से नज़र रखने के लिए बनाए जाते हैं। आईसीयू में मरीजों की संख्या कम होती है और मेडिकल स्टाफ की संख्या ज़्यादा होती है ताकि ज़रूरत पड़ने पर हर मरीज का पर्याप्त ध्यान रखा जा सके। आईसीयू वेंटिलेटर काफ़ी कॉम्प्लेक्स मशीन होती है और इसमें बहुत सारे फीचर्स होते हैं जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। साधारण भाषा में कहें तो सारे शरीर को नियंत्रित करती है यह मशीन। नंबर 2, सिंगल मोड वेंटिलेटर। छोटे छोटे हॉस्पिटल में सिंगल मोड वेंटिलेटर का उपयोग किया जाता है और यह हमें देखने को मिल सकते हैं। यह आईसीयू वेंटिलेटर की तुलना में काफ़ी सरल मशीन होती है, जैसा कि आप स्क्रीन पर इस वेंटिलेटर को देख सकते हैं। इस वेंटिलेटर की कीमत लगभग 20,000 रुपये से लेकर 2.5 लाख रुपये तक होती है। साथियों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहें तो कमेंट बॉक्स के जरिए पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।